आज शहीद क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद के जन्म दिवस पर 4 पंक्तियों से उनके जीवन को याद करने की कोशिश करता हूँ। मन तो मेरा भी करता है झूमूं नाचूं गाऊं मैं, आज़ादी की स्वर्ण जयंती वाले गीत सुनाऊं मैं, लेकिन सरगम वाला वातावरण कहाँ से लाऊं मैं, मेघमल्हारों वाला अंत्यकरण कहाँ से लाऊं मैं, मेघमल्हारों वाला अंत्यकरण कहाँ से लाऊं मैं दामन में दर्द तुम्हारे अपने लेकर बैठा हूँ, आज़ादी के टूटे फूटे सपने लेकर बैठा हूँ, गाँव जिन्होंने भारत माता को गहरे दे रखे हैं, उन लोगों को जेड सुरक्षा के पहरे दे रखे हैं, उन लोगों को जेड सुरक्षा के पहरे दे रखे हैं। आज़ादी लाने वालों का तिरस्कार तड़पाता है, बलिदानी गाथा पर थूका बार बार तड़पाता है, क्रांतिकारियों की बलवेदी जिससे गौरव पाती है, आज़ादी में उस शेखर को भी गाली दी जाती है, आज़ादी में उस शेखर को भी गाली दी जाती है। राजमहल के अंदर ऐरे गहरे तन कर बैठे हैं, बुद्धिमान सब गांधी जी के बंदर मन कर बैठे हैं, इससे बढ़कर और शर्म की बात नहीं हो सकती थी, इससे बढ़कर और शर्म की बात नहीं हो सकती थी, आज़ादी के परवानों पर घात नहीं हो सकती थी। कोई बलिदानी शेखर को आतंकी कह जाता है, पत्थर पर से नाम हटाकर कुर्सी पर रह जाता है, पत्थर पर से नाम हटाकर कुर्सी पर रह जाता है। सारे वतन पुरोधा चुपे, कोई कहीं नहीं बोला, लेकिन कोई ये ना समझे कोई खून नहीं घोला, मेरी आंखों में पानी है सीने में चिंगारी है, राजनीति ने कुर्बानी के दिल पर ठोकर मारी है, सुनकर बलिदानी बेटों का धीरज डोल गया होगा, मंगल पांडे फिर शोणित की भाषा बोल गया होगा, मंगल पांडे फिर शोणित की भाषा बोल गया होगा, सुनकर हिंद महासागर की लहरें तड़प गई होंगी, शायद बिस्मिल की गजलों की बहरें तड़प गई होंगी, नील गगन में कोई पुछल तारा टूट गया होगा, अशफाकुल्लाह की आंखों में लावा फूट गया होगा, अशफाकुल्लाह की आंखों में लावा फूट गया होगा, मातृभूमि पर मिटने वाला टोला भी रोया होगा, इनकलाब का गीत बसंती चोला भी रोया होगा, चुपके रोया होगा संगम तीर्थ का पानी, आंसू आंसू रोई होगी धरती की चूनरदानी, एक समंदर रोई होगी भगत सिंह की कुर्बानी, क्या यही सुनने की खातिर फांसी झूले सेनानी, क्या यही सुनने की खातिर फांसी झूले सेनानी, जहां मरे आजाद पार्क के पत्ते खड़क गए होंगे, कहीं स्वर्ग में शेखर जी के बाजू भड़क गए होंगे, शायद पल दो पल को उनकी निंद्रा भाग गई होगी, फिर पिस्तौल उठा लेने की इच्छा जाग गई होगी, फिर पिस्तौल उठा लेने की इच्छा जाग गई होगी। महायज्ञ का नायक शेखर गौरव भारत भूखा है, जिसका भारत की जनता से रिश्ता आज लहू का है, जिसके जीवन के दर्शन ने हिम्मत को परिभाषा दी, जिसने पिस्टल की गोली से इनकलाब को भाषा दी, जिसकी यश गाथा भारत के घर घर नभचुंबी है, जिसकी थोड़ी सी आयु भी कई युगों से लंबी है, जिसकी थोड़ी सी आयु भी कई युगों से लंबी है, जिसके कारण त्याग अलौकिक भारत के आंगन में था, जो एकलौता बेटा होकर आज़ादी के रण में था, जिसको खूनी मेहंदी से भी देर अचाना आता था, आज़ादी का योद्धा केवल चना चबेना खाता था, अब तो नेता सड़कें पर्वत शहरों को खा जाते हैं, पुल के शिलान्यास के बदले नहरों को खा जाते हैं, पुल के शिलान्यास के बदले नहरों को खा जाते हैं। जब तक भारत की नदियों में कलकल बहता पानी है, क्रांति ज्वाल के इतिहासों में शेखर अमर कहानी है, आज़ादी के कारण जो गोरों से कभी लड़ी है रे, शेखर की पिस्तौल किसी तीरथ से बहुत बड़ी है रे, शेखर की पिस्तौल किसी तीरथ से बहुत बड़ी है रे। अंतिम पंक्तियों में उन शहीदों को सलाम करना चाहता हूँ जो सीने पर गोली खाने को आगे बढ़ जाते थे, भारत माता की जय कहकर फांसी पर चढ़ जाते थे, जिन बेटों ने धरती माता पर कुर्बानी दे डाली, आज़ादी के हवन कुंड के लिए जवानी दे डाली, वे देवों की लोकसभा के अंग बने बैठे होंगे, वे सतरंगी इंद्रधनुष के रंग बने बैठे होंगे, वे सतरंगी इंद्रधनुष के रंग बने बैठे होंगे। दूर गगन के तारे उनके नाम दिखाई देते हैं, उनके स्मारक चारों धाम दिखाई देते हैं, जिनके कारण ये भारत आज़ाद दिखाई देता है, अमर तिरंगा उन बेटों की याद दिखाई देता है, उनका नाम जुबा पर लो तो पलकों को झपका लेना, उनको जब भी याद करो तो 2 आंसू टपका लेना, उनको जब भी याद करो तो 2 आंसू टपका लेना। जय हिंद।